ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೊಡ್ತೀನಿ ಇಂದಿನ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ನಾನು ಎಸ್ ಎಸ್ ಎಲ್ ಸಿ ಹಿಂದಿಯಲ್ಲಿ ಬರ್ತಕ್ಕಂಥ ಪೂರಕ ವಾಚನ ವಿಭಾಗದ ನಾಲ್ಕು ಅಂಕಗಳು ಅದು ಶನಿ ಸುಂದರ ಗ್ರಹ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಸತ್ಯಕಿ ಮಹಿಮಾ ಮತ್ತು ನಾಗರಿಕ ಕರ್ತವ್ಯದಿಂದ ಬರ್ತಕ್ಕಂಥ ಮೋಸ್ಟ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟೆಡ್ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳನ್ನು ಉತ್ತರಗಳೊಂದಿಗೆ ಪೋಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಸೊ ದಯಮಾಡಿ ವಿಡಿಯೋನ ಲೈಕ್ ಶೇರ್ ಹಾಗೂ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡೋದನ್ನು ಮಾತ್ರ ಮರೆಯಿದ್ದೀರಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದೇ ಥರದ ಸ್ಕೋರಿಂಗ್ ಪ್ಯಾಕೇಜ್ ವಿಡಿಯೋಗಳನ್ನು ನಾವು ಎಲ್ಲ ವಿಷಯಗಳಲ್ಲಿ ಅಪ್ಡೇಟ್ ಮಾಡ್ತಾನೇ ಇದ್ದೀವಿ ದಯಮಾಡಿ ಅವುಗಳನ್ನು ನೋಡಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ మొదలికే నోడన శని సబ్సి సుందర గ్రహ దినం బర్తకంత ప్రశ్నలు సౌరమండల్ కా సబ్సే బడా గ్రహ కౌన్సా హై సౌరమండల్ కా సబ్సే బడా గ్రహ బృహస్పతి హై సౌరమండల్ మే శని గ్రహ కా స్థాన్ క్యా హై సౌరమండల్ మే శని గ్రహ కా స్థాన్ దూసరా హై ప్రశ్న 3 పృథ్వి అవర్ సూర్య మే కిత్నా ఫాస్లా హై పృథ్వి అవర్ సూర్య మే 15 కరోడ్ కిలోమీటర్ కి ఫాస్లా హై ప్రశ్న 4 శని కiska పుత్ర హై శని సూర్య కా పుత్ర హై शनैचर का अर्थ क्या है शनैचर का अर्थ है धीमी गति से चलने वाला छठा प्रश्न सूर्य का एक चक्कर लगाने में शनि को कितना समय लगता है सूर्य का एक चक्कर लगाने में शनि को करीब तीस साल का समय लगता है प्रश्न सात शनि शनि एक राशि में कितने सालों तक रहता है सो तो शनि एक राशि में करीब ढाई सालों तक रहता है बहुत कम सूर्यताप किस ग्रह पर होता है सो बहुत कम सूर्य ताप शनि ग्रह पर होता है शनि का निर्माण किस प्रकार हुआ है मोस्ट इंपारटेंट शनि का निर्माण हाइड्रोजन हीलियम मीथेन तथा एमोनियम गैसों से हुआ है इन सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह के कैदा गैनिमकुद इंपार्टेंट इन प्रश्न निे बहुत सारा केतर इत वेरी इंपॉर्टेंट इंपारटेट प्रश्ने को अत्यंत तंड ग्रह कहते हैं कैसे अंत कह નોડી શનિગ્રહ સૂર્ય સે પૃથ્વી કી અપેક્ષા 10 ગુના અધિક દૂર હે બહુત કમ સુર્યતા પહોંચને કે શની કે વાયુમંડલ કા તાપમાન શૂન્ય કે નીચે 150 ડિગ્રી સેન્ટિગ્રેટ કે આસપાસ રહેતા હે ઇસલિયે શની કો અત્યંત ટંડાગ્રહ કહેતે હે અંતકંતદુ ઇત્તો ઇદુ 150 અંતકદના બરીબેકુ મુંદિનો પ્રશ્ને શનિગ્રહ કા વાયુમંડલ કિન કિન ગેસો સે બના હે ઓલરેડી નાલ ખેડીદિની हाइड्रोजन हीलियम मीथेन और एमोनियम गैसों से बना है मुन्दिना प्रश्न है सौर मंडल में शनिग्रह का स्थान क्या है सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति के बाद ही शनिग्रह की कक्षा है शनिग्रह सौर मंडल का दूसरा बड़ा ग्रह एंता बनी देखो अंधाक ने प्रश्न है शनि का उपग्रह टाइटन के बारे में लिखी है नोटी टाइटन शनि का सबसे बड़ा चंद्र है यह हमारे चंद्र से भी काफी बड़ा है यह बड़ा महत्वपूर्ण और दिलचस्प उपग्रह है इसकी सतह पर अंतरिक्ष यान उतारा जा सकता है अंतबरी बेकू ಮುಂದಿನ ಪ್ರಶ್ನೆ சனி એક સુંદર ગ્રહ હે કેસે ય સની કો સૌરમંડળ કા અત્યંત સુંદર ગ્રહ ક્યું કહા જાતા હે સની કો સૌરમંડળ કા અત્યંત સુંદર ગ્રહ કહા જાતા હે ઇસકે ચારે ઓર સુંદર વલે દેખાઈ દેતે હે પ્રકૃતિને સની કે ગલે મેં ખુબસુરત થાર ડાલ દિયે હે યહ સૌરમંડળ કા અત્યંત સુંદર ઓર મનોહર ગ્રહ હે અંતકંતાદુ ઇત પ્રશ્ન 16 શનિચરકા અર્થ કે આ शनिचर का अर्थ है धीमी गति से चलने वाला शनि आकाश के गोले पर बहुत धीमी गति से चलता दिखाई देता है यह करीब तीस वर्षों में सूर्य का एक चक्कर लगाता है लास्ट टाइटन बगे नुकड़ा केड़बोध केड़ता इधारे भाड़ा सरी शनि का सबसे बड़ा चंद्र टाइटन है यह सौर मंडल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण और दिलचस्प उपग्रह है टाइटन हमारे चंद्र से भी काफी बड़ा है इसका व्यास लगभग पाँच हजार एक सौ पचास किलोमीटर है अंत भद्रे साको मुंदिना पाठ सत्य की महिमा सत्य क्या होता है उसका रूप या स्वरूप कैसे होता है सत्य बहुत ही सीध भोला बाला बहुत ही सीधा साधा है सत्य दृष्टि का प्रतिबिंब है ज्ञान की प्रतिलिपि है आत्मा की वाणी है जो कुछ भी आंखों से देखा उसे बिना नमक मिर्च लगाए बोलना ही सत्य कहलाता है इन झूठ बोलने वालों की हालत बगे के अथवा झूठ का सहारा लेते तो क्या क्या सहना पड़ता है झूठ बोलने से क्या नुकसान होता है अपमानित होना पड़ता है मुंह काला होना पड़ता है व्यक्तित्व का विकास का मार्ग में बाधा बन जाता है लोगों का विश्वास उठ जाता है अपनी उन्नति का द्वार बंद हो जाता है अंत भरीरी इन शास्त्र में सत्य बोलने का तरीका कैसे समझाया गया है शास्त्र में सत्य बोलने का तरीका इस प्रकार समझाया गया है कि सत्यम ब्रु यात प्रियम ब्रुयात न ब्रूयात सत्यम प्रियम अर्थात सच बोलो जो दूसरों को प्रिय लगे अप्रिय सत्य मत बोलो मुन्दि प्रश्न संसार के महान व्यक्तियों ने सत्य का सहारा लिया है कैसे आंसर संसार में जितने महान व्यक्ति हुए सब ने सत्य सत्य का का सहारा लिया है है पालन किया राजा हरिचंद्र की सत्यनिष्ठा विश्व विख्यात है उन्हें सत्य मार्ग के मार्ग पर चलने के लिए अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा लेकिन उनकी कीर्ति आज भी सूरज की रोशनी से प्रकाशमान नहीं है राजा दशरथ ने सत्य वचन निभाने के लिए अपना प्राण त्याग कर दिया गांधी जी सत्य की शक्ति से ही विदेशी शासन को झकझोर दिया अंतरू इन हर स्थिति में सत्य बोलने का तरीका अतः हमें हर स्थिति में सत्य बोलने का अभ्यास करना चाहिए इन सत्य की शक्ति के बारे में गांधी जी का कथन क्या है सत्य एक विशाल वृक्ष है उसका जितना आदर किया जाता है उतने ही फल उसमें लगते हैं उनका अंत नहीं होता अंत बरी इन लास्ट इन प्रश्न बरत सत्य के बारे में जान मेन्सफील्ड की धारणा क्या है सत्य के नाव से ही हम भवसागर का संतरण कर सकते हैं सत्य वह चनगारी है जिससे असत्य पल भर में भस्म हो जाता है नागरिक के कर्तव्य के होगा ना? मीना मैडम ने कितने दिनों का कार्य शिविर आयोजन किया था पंद्रह दिन संभाषण का विषय था नागरिकों के मूल कर्तव्य अकुल ने मीना मैडम से क्या कहा अकुल ने मीना मैडम से कहा एक नागरिक की हैसियत से हमें अपने देश के राष्ट्रध्वज राष्ट्रगान राष्ट्रीय आदि का आदर करना चाहिए इन सलमान ने क्या कहा प्रकृति हमारी माता है इसलिए हमें सांस्कृतिक संसाधनों का अपव्यय नहीं करना चाहिए अपने पर्यावरण को स्वच्छ रखना हमारा दायित्व है इन अनवर ने मीना मैडम से क्या कहा समस्त देशवासियों के प्रति भाईचारे का भाव रखना और जाति धर्म भाषा प्रदेश वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से दूर रहना चाहिए मुदिन प्रश्न है मीना मैडम ने छात्रों से अंत में क्या कहा मीना मैडम ने बच्चों से कहा कि आज से नहीं अभी से ही आप कर्तव्य का पालन करना शुरू करो इससे आपका हित तो होगा ही देश का कल्याण भी होगा इन देश के प्रति हमारे कर्तव्य के बारे में लिखे के अथवा कोई तीन नागरिक के कर्तव्य हमें अपने देश के राष्ट्रध्वज राष्ट्रगान राष्ट्रीय त्यौहार आदि का गौरव करना चाहिए हमें ले देश की एकता और अखंडता को कायम रखना समस्त देशवासियों के प्रति भाईचारे के भाव रखना जाति धर्म भाषा प्रदेश वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से दूर रहना इन अनवर देशवासियों के प्रति कैसे भाव रखने को कहता है समस्त देशवासियों के प्रति भाईचारे का भाव रखना ಜಾತಿ ಧರ್ಮ ಭಾಷಾ ಪ್ರದೇಶ ವರ್ಗ ಪರ್ ಆಧಾರಿತ ಸಭಿ ಭೇದ್ ಭಾವಸೆ ದೂರ ರಹನ ಚೈ ಅಂತ ಬರೆದ್ರೆ ಸಾಕು ಇಷ್ಟು ನೋಡ್ಕೊಂಡು ಹೋದ್ರೆ ನೀವು ಪೂರಕ ವಾಚನದಿಂದ ಬರ್ತಕ್ಕಂಥ ನಾಲ್ಕಕ್ಕೆ ನಾಲ್ಕು ಅಂಕಗಳು ಇಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ಎರಡು ಪ್ರಶ್ನೆಗಳನ್ನು ಖಂಡಿತವಾಗಿ ಬರೀತೀರಿ ಇಷ್ಟು ಹೇಳ್ತಾ ವಿಡಿಯೋನ ಲೈಕ್ ಶೇರ್ ಮತ್ತು ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡೋದನ್ನು